प्रबल वर्षा धरी माड़ी आसुची लघुचाप आसंता 24 घंटा मध्य डिप्रेसन रूप नेब बोली पाणीपाग विभाग सूचना देती सेपटे पाणीपाग केन्द्र तरफ आज अनेक जिला को येलो वार्निंग जारी होता बेले किसी जिला को प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी नहीं पाणीपाग विभाग जारी कर नुआ सूचना एसत आसंता काली किसी जिला को येलो वार्निंग सहित किसी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग तेज कौन रही आज पाणीपाग को नहीं नुआ अपडेट निश्चय जारी रखु जहाँकि एवं आंचलिक पाणीपाग केन्द्र जारी कर नुआ सूचना ता पूर्व आपण अंचल आज स्थिति कौन रही सकाल वर्षा आरंभ हो निश्चय कमेंट माध्यम जनवा सहित वीडियो भल लगे लाइक कर दी चैनल को सब्सक्राइब कर रखि था सबु समय पाणीपागर ताजा अपडेट पाइपर तेज पाणीपाग केन्द्र मिलता नुआ सूचना अनुसार राज्य को पुणी आसूची लघुचाप जार प्रभाव आसंता 23 तारिख पर्यंत सारा राज्य में देखा मिल विशेषकर उपकूल जिला समेत दक्षिण ओडिशा रे प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा नहीं पाणीपाग विभाग जारी कर सतर्क सूचना यह एचआर विश्वास देथिबा नुआ रिपोर्ट अनुसार लघुचापटी आसंता 24 घंटा मध्य बंगोपसागर डिप्रेसन रूप नेबा सहित गत लघुचाप ठारू एथर लघुचाप आहुरी शक्तिशाली एवं अधिक वर्षार संभावना करछि पाणीपाग विभाग सेपटे लघुचाप प्रभाव में आज किसी जिला को येलो वार्निंग जारी होता बेले आउ किसी जिला को प्रबल वज्रपात सह वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करछि पाणीपाग विभाग तेज येलो वार्निंग जारी होता जिला मानक मध्य रही मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गंजाम और गजपति जहाँकि यह 5टी जिले में प्रबल वर्षा देखा मिलवा सहित समुद्र उपकूल जिला मानक पवनर बेग 45 ରୁ 55 किलोमीटर रहिबा नहीं पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना जारी कर सहित आसंता 24 घंटा मध्य 5 जिला को प्रबल वज्रपात और वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी कर पाणीपाग विभाग तेज से जिला गुड़िक हूँ ढेंकानाल कंधमाल मालकानगिरी कोरापुट और रायगड़ा जहाँकि 5टी जिले में प्रबल वज्रपात सह वर्षा देखा मिल तेज आपड़ी सब जिला मानक रही निश्चय सतर्क हो रही था सहित आसंता काली किसी जिला को येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग ता सह आउ किसी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग जहाँकि प्रबल अति प्रबल वर्षा देखा मिल आसंता काली तेज से जिला गुड़िक हूँ मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गंजाम गजपति पुरी जगतसिंहपुर एवं केन्द्रापड़ा जहाँकि यही जिला मानक प्रबल वर्षार संभावना कर पाणीपाग विभाग जहाँकि यही सब जिला को येलो वार्निंग जारी होती सहित गंजाम और पुरी जिले में अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग तेज ये आज पाणीपाग को नहीं ताजा अपडेट।